Subscribe the channel and press the bell icon to never miss a video. Alhamdulillah الذي له حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللہ کے یہاں پر بنائے ہوئے قانون ہوتے ہیں دنیا کے اندر, وہ قانون کے لیے, اس قانون کے لیے دو باتیں ضروری ہیں کہ قانون نون ہو, معلوم ہو جائے سب کو کہ کیا قانون ہے, اور پھر لوگ قانون کے مطابق چلیں. قانون کے مطابق چلیں گے تو یا بچیں گے یا ڈوبیں گے. اگر قانون کے مطابق نہیں چلیں گے تو ڈوبیں گے, قانون کے مطابق چلیں گے تو بچیں گے. یہ قانون سب کے لیے ہے. اس میں ہندو مسلمان تو چھوڑیں, کوئی جین یا سکھ یا بدھ کی بات نہیں ہے. اس میں جو خدا کو نہیں ماننے والے ہیں اور خدا کو ماننے والے ہیں ان میں بھی کوئی فرق نہیں ہے. اس قانون میں یہ سب کے لیے ہے. یہ ہے اس کی رحمانیت. اس صفت کو صفت رحمانیت کہتے ہیں کہ اس کی رحمت سب کے لیے ایک جیسی ہے. اس یونیورس کے اندر جہاں تک پروویژنس کا سوال ہے کہ اس نے سب کچھ مہیا کر دیا. سورج کی روشنی سب کے لیے, وہ ایسا نہیں ہے کہ اس کے ماننے والوں کے لیے ہے اور اس کے نہ ماننے والوں کے لیے نہ ہو. وہ کچھ کھینچ لے, کتنے ظلم کرتے رہے ہیں, کتنی تباہی مچاتے رہے ہیں, ان کو ان کے لیے روشنی کھینچی نہیں جائے گی. پانی سب کے لیے ہے اور ہوا سب کے لیے ہے, خوراک سب کے لیے ہے. یہ اس کی رحمانیت کی صفت ہے جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. ایک اس کی رحیمیت کی صفت ہے. اکثر لوگ اس کا فرق نہیں جانتے, بس وہ ترجمے میں لکھ جاتا ہے بڑا مہربان, نہایت رحم کرنے والا. کہیں بدل بدل کر لکھ دیتے ہیں, بس الفاظ ہیں جس کو کبھی ادھر کا کبھی یہ والا, یہ پہلے کر دیا وہ پہلے والا بات کو کر دیا. جب دو لفظ ساتھ میں آئے ہیں الرحمن الرحیم, اب مطلب تو ایک ہی سمجھ میں آتا ہے, تو کبھی ایک پہلے کر دیا کبھی دوسرا پہلے کر دیا, بس بدل کر رحم کا نام دے دینا ہے. یہاں پر رحمانیت کی صفت تو یہ ہے جس کے اندر ایک جوش ہے جو سب کے لیے عام ہے, اور رحیمیت کی صفت اس کا قانون ہے. اس کا قانون لوگوں کو اچھے انجام کی طرف لے جائے گا, یہ اس کی رحیمیت کی وجہ سے. اگر اس کا یہ قانون نہیں ہوتا زمین پر, اور اس نے قانون بتا دیا اور یہ بھی کہہ دیا کہ قانون بدلے گا نہیں, ولن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا, تمہیں میرے لا میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں ملے گی قانون کے اندر, تو پھر مرغی کے انڈے انکیوبیٹر میں رکھ دیے, ٹیمپریچر ایک خاص ان کو دے دیا, اور پھر 21 دن کے بعد اس میں سے چوزے نکل آتے ہیں. پولٹری فارمنگ کرنے والوں کا دل نہیں دھڑکتا کہ کہیں کوے کے بچے نہ نکل آئیں. قانون ہے وہ مرغی کے انڈے ہیں تو وہ مرغی کا بچہ نکلے گا, گیہوں بویا تو کیکٹس نہیں نکلے گا. یہ اس کی رحمت ہے جس کی وجہ سے لکھتا. یہ قانون جو جانتا ہے اس قانون کو استعمال کر کے وہ اپنے بھلے, اپنے لیے نفع کا راستہ تلاش کر لے بھلائی کا, یہ اس کی رحیمیت کی صفت ہے. یہاں سوال آیا میرے پاس تھوڑی دیر پہلے, یہ بھی آپ میں سے بہت سے لوگ نام سے واقف ہوں گے, وہ یو ایس اے سے فون آیا ایک ابھی ڈانڈیا صاحب کا, ان کے ساتھ میں ایک آدھ لوگ اور تھے, انہوں نے کہا کہ ایک سوال ان کا انہیں جواب دے دیجئے. وہ کہنے لگے ایک پادری ہیں, وہ پادری صاحب پہلے تو بڑے بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ کرسچن عیسائی پادری تھے, لیکن اب بڑے شکوک و شبہات میں ہیں, بہت پریشان ہیں. پریشانی ان کو یہ ہے کہ چاروں طرف اتنی مصیبتیں پریشانیاں جو چاروں طرف پھیلی ہوئی, یہ کیسی رحمت ہے خدا کی اس میں الجھے ہوئے ہیں. لوگوں کے ساتھ جگہ جگہ بہت ظلم ہو رہا ہے, لوگوں کے ساتھ جو جگہ جگہ ظلم ہو رہا ہے, قرآن یہ کہتا ہے کہ وما کان اللہ لیظلمہم, اللہ نے نہیں کیا ظلم میں سے کسی پر نہیں کیا,
ولیکن کانو انفسہم یظلمون, یہ خود اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں لوگ. ریڈ لائٹ پڑے, کار چلاتا ہوا آپ میں سے کوئی جا رہا ہو اور ریڈ لائٹ جمپ کر دے اور کہے میں جہاں سے آیا ہوں وہاں سگنلز نہیں ہوتے, مجھے معلوم نہیں تھا, تو یہ آپ کو بچائے گا نہیں, یہ جواب آپ کو بچا نہیں سکتا. آپ وہاں ہیں تو قانون معلوم ہونا چاہیے گاڑی چلا رہے ہیں کہ یہاں کا لا کیا ہے. لا آف دی لینڈ تو لوگوں کو جاننا چاہیے, یہ ان کی اپنی ذمہ داری ہے, اور یہ ایکسکیوز نہیں ہے کہ ہمیں لا معلوم نہیں تھا, ہم نہیں جانتے تھے, یہ کوئی ایکسکیوز نہیں. اور یہ لا جو ہے یہ اللہ کی رحمت ہے. جب انسان کو پیدا کیا بنایا, قرآن نے کہا نفس وما سواہا, اس کا نفس بنایا, اسے ٹھیک ٹھاک درست کیا, بیلنس کیا, فالہمہا فجورہا و تقواہا, اس کے اندر اس کا تقویٰ اور اس کا انتشار, یہ دونوں چیزیں رکھ دیں اس کے اندر, یعنی دونوں کوالٹیز اس کے اندر رکھ دی, حق و باطل کی پہچان رکھ دی اس کے اندر. قد افلح من زکاہا, اب وہ تو فلاح پا گیا جس نے اس کو ایوالو کیا, جس نے اپنا ارتقا چاہا اور اپنے تقویٰ کے ذریعے وہ اونچا اٹھتا چلا گیا. وقد خواب من دساہا, وہ بگڑ گیا, برباد ہو گیا, مٹی میں مل گیا, جس نے اسے مٹی میں ملایا وہ خود بھی مٹی میں مل گیا. جس نے وہ جو فجور اور انتشار تھا اس کی پیروی کی, یہ پہچان جب اندر آتی ہے حق و باطل کی, یہ شروع میں دے دی اللہ نے, یہ پہچان جب اندر آتی ہے تو اس سے انسان کا ایولوشن یا ارتقا یا وکاس ہوتا ہے یا اس کا پتن ہوتا ہے, اس کا زوال ہوتا ہے, گرتا ہے. اپنے اندر سے انسان اٹھتا ہے, بڑی اونچائیوں پہ پہنچ جاتا ہے, اور انسان بڑی گہرائیوں میں پستیوں میں نکل جاتا ہے. پھر یہی حق و باطل کی پہچان جب انسان کے باہر آتی ہے, انسانوں کے باہر آتی ہے, بہت سے انسانوں کے باہر جب یہ آتی ہے اپنے اندر سے نکل کر, تو یہی قانون بناتی ہے, یہ حق اور باطل کی جو پہچان ہے یہ لا فریم کرتی ہے. وہ اندر کا لا تھا اس کا جو چل رہا تھا قانون, پھر یہ قانون بناتی ہے. وہ قانون رحمت کے لیے ہوتا ہے. اور پھر تیسری اسٹیج اس کی یہ ہے کہ یہ حق و باطل کی پہچان جب ریچارج ہوتی ہے وہی سے, اللہ کی رہنمائی اور گائیڈنس سے جب یہ ریچارج ہوتی ہے, تو پھر یہ ہمیشہ کی منزلیں آسان کر دیتی ہے, آئندہ کے سفر اور زندگی کے اندر ہمواری آ جاتی ہے اس دنیا میں بھی, اور وہ سفر جو جہاں سے واپسی نہیں ہوگی, جو اسٹریٹ لائن ہے وقت آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے, اس میں بھی زندگی میں ہمواریاں آئیں گی, مسرتیں آئیں گی, خوشیاں آئیں گی, ورنہ غلط ان راستوں پہ چلا جائے گا. وہ بھی لا ہوتا ہے جو وحی کے ذریعے جب یہ حق و باطل کی پہچان جب ریچارج ہوتی ہے تو بھی ایک لا آتا ہے, اور اس لا کے سہارے چاہے کوئی تو جنتوں میں پہنچ جائے اور چاہے تو جہنموں کی طرف نکل جائے. اللہ کسی کو جنت جہنم میں نہیں ڈالتا. آپ لوگ تو یہی بولتے ہیں نا کہ جنت میں ڈال بھیجا جہنم میں بھیج دیا, سارے مسلمان یہی سمجھتے ہیں, یہ کیا کہہ رہے کھڑے. مودی نے قانون بنایا تین طلاق, جو ایک ساتھ تین بار طلاق کہہ دے گا وہ پنشیبل آفنس ہوگا, سزا ملے گی. بڑی تعداد میں مسلمانوں کو بڑی شکایت ہے, یہ قانون تو حضرت عمر نے بنایا تھا کہ سزا ملے گی, بہت دن بچ گئے, اب انہوں نے بنا دیا. اگر اتنا ہنگامہ نہیں کیا ہوتا, اتنی گڑبڑ نہیں کی ہوتی, کوآپریٹ کیا ہوتا, بتایا ہوتا اس سے پہلے عدالت کو, بتایا ہوتا, وہ تو لڑتے ہی رہے کہ نہیں یہ تو قانون رہے گا, اسلام کی بات ہے, تو ممکن ہے اس سے جو قانون کا مس یوز, ایسی کچھ اس کے اندر کلازز رہ گئیں کہ جس سے مس یوز ہو جائے, وہ کلازز ہٹوا لیتے. صدا کا قانون تو حضرت عمر نے بنایا تھا, ایک زمانے سے بچے ہوئے تھے, اب انہوں نے بنا دیا مودی نے نہیں بنایا. پھر بات یہ آتی, مودی نے چاہا کہ یہ قانون بن جائے, وزیر اعظم نے مودی جی نے چاہا کہ یہ قانون بن جائے, تو پھر اب اس کے بہت سے یہ چاہنے کے ساتھ میں پھر بہت سی چیزیں کہ کیا کیا ہوا, اس میں ایک بہت بڑا حصہ شریک ہوا, کس نے کیا کیا کیا,
उसके अंदर फिर लॉ मिनिस्ट्री दरमियान में आई, उसके अंदर फिर वो अदालतों के अंदर केस गया, फिर जगह जगह पब्लिक ओपिनियन ली गई। मोदी ने बैठकर नहीं बनाया कानून, फैसला उनका था, वजीर आजम का, वो फैसला इंप्लीमेंट हो गया। तो कहा जाता है मोदी ने कानून बना दिया, अब मोदी जेल भिजवा देंगे उन लोगों को जो उसके खिलाफ वर्जी करेंगे, वो नहीं भिजवाएंगे तो पुलिस ले जाएगी, ना उनका ना पुलिस का कोई कांटेक्ट होगा मोदी जी से। कानून कर रहा है अब तो, जो कुछ भी कर रहा है, लेकिन वो कानून जिसने ओरिजिनली इनिशिएट किया उसके नाम लिया जाता है कि ये इन्होंने किया, ये कर रहे हैं। उन्होंने तो एक फैसला किया था, कुरान कहता है कि इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूला लहू कुन फ़यकून। अल्लाह का मामला ऐसा है कि जब वो किसी शय का इरादा करता है तो कहता है हो जा, फिर असबाब चल पड़ते हैं उस तरफ डायरेक्शन में कि अब वो अल्टीमेटली होगी, यूं समझो कि हो गया, ये जरूरी नहीं उसी लम्हे में हो जाए, हो सकता है अरबों साल में हो, लेकिन अब वो फिर होकर रहेगा, इसलिए ये समझो कि हो गया। फिर जब उसने तय कर लिया कि ये होगा तो फिर वो हो गया, इसलिए लोग उसकी तरफ रेफर करते हैं, उसने कानून बना दिया यहां दुनिया के अंदर, और इस कानून को कानून बता भी दिया। अब इस कानून के मुताबिक कोई अपनी जन्नत बना ले यहाँ, कोई यहीं पर अपने लिए जहन्नम तय कर ले, उस कानून के मुताबिक कोई इस दुनिया के बाद वाली जन्नत के रास्ते पे निकल जाए, कोई जाके जहन्नम में गिर पड़े। तो चूंकि उस पर चलकर चल रहा है वो और गिर जाएगा वहां जाके, तो इसलिए कहा जाता है कि अल्लाह ने डाल दिया। जैसे कि मोदी ने सजा दे दी, मोदी कहीं सजा देने नहीं आ रहे, तुमने अपनी गलती की, क्यों ऐसा किया, ये गैर कानूनी काम भी है, गैर शरई भी है, गैर अखलाकी भी है, ये किया तुमने, सजा मिलेगी, वो सजा वो नहीं दे रहे। ये रेफर किया जाता है, नाम लिया जाता है जिसका और जिसके ओरिजिनल, जिसने कानून बनाने के बारे में या जिसने उसे सोचा था या गौर किया था उसकी तरफ रेफर किया जाता है कि वो कर रहा है। तो अल्लाह ना आपको जन्नत भेजेगा ना जहन्नम भेजेगा, आपको जन्नत पहुंच जाएंगे, आपको जहन्नम पहुंच जाएंगे। दरमियान में बहुत सी स्टेज है कि कौन कौन शरीफ होगा, फरिश्ते होंगे, ये जो कुछ उन अमाल के जरिए आपके अमाल ले जाएंगे, वो अमाल आप खुद अपने कर रहे होंगे सेलेक्ट। यहाँ तो एक कानून बना हुआ है, किस कानून के मुताबिक आप किस रास्ते पर निकलते चले जाएंगे, ये तो बात की दुनिया की बात है। यहाँ इस दुनिया की बात भी जो है वो यही है, जब पैदा किया अंदर ये रख दिया, हजरत आदम को पैदा किया, हजरत हव्वा को पैदा किया, और पैदा करने के बाद एक ट्रेनिंग के लिए रोक लिया उन्हें पहले जन्नत में, जन्नती माशरा दिखाया, जन्नती सोसाइटी कैसी होती है, आगे जन्नती माशरा या सोसाइटी ऐसी होती है कि वहाँ भूख नहीं सताएगी, भूख का मसला नहीं होगा, कोई नंगा नहीं होगा, सबके तन पर कपड़े होंगे, सबके तन पर लिबास होगा, वो है जन्नती सोसाइटी। फिर आगे फरमाया कि और तुम्हारे पास वाना का ला तजमऊ फीहा वला तजहा, प्यास नहीं सताएगी, प्यास का कभी मसला नहीं आएगा। ड्रिंकिंग वाटर दुनिया में बहुत बड़े हिस्से में बड़ी एक्यूट प्रॉब्लम है, जन्नती माशरे में किसी को प्यास नहीं सताएगी और हर एक के ऊपर साया होगा, ये रोटी कपड़ा मकान और साथ में पानी भी रोटी के साथ, ये चीज़ें चार बता दी है, ये है जन्नती माशरा जहाँ सबके लिए हो, ये वो जन्नती माशरा है। जहाँ कुछ लोग इससे रह जाएं तो फिर वहाँ पे वो माशरा वो सोसाइटी जन्नती नहीं है, वो नाहमवारी है वहाँ पर। और फिर ये बताया तुम्हारी, फिर ये तजुर्बा कराया कि तुम्हारी अपनी गलती इससे निकाल देगी, तुम्हें लॉ बता दिया जाए, कानून बता दिया जाए कि देखो किस चीज़ से बच जाना, बाकी ठीक है, बहुत अच्छा है, आराम से रहो, तुम्हारी अपनी गलती जो है वो नाहमवारी पैदा कर देगी, उस माशरे से तुम्हें निकाल सकती है। आए अब ज़मीन पर आए, ज़मीन पर आने के बाद नस्ल शुरू हुई, ये भी जन्नती माशरा था, जब ज़मीन पर भेजा तो जन्नत बना, जन्नत में ही भेजा था, यहाँ कोई भूख का मसला नहीं था पूरी ज़मीन के ऊपर उन दोनों के लिए, चारों तरफ खाने पीने की चीज़ें नेचुरल मौजूद थी, बड़ी अच्छी न्यूट्रिशस, कोई पोल्यूशन नहीं था, कोई एक दूसरे ये नहीं था कि डकैतों का डर हो, कोई किसी तरह का एक दूसरे जुल्म और ज्यादतियों का डर नहीं था। यहाँ पर जब आए पानी अच्छे ठंडे और
मीठे चश्मे के चश्मे जगह जगह जारी थे, जगह जगह छतें थीं जिनके नीचे पनाह ले लें और वहाँ पर रुक जाएं। तो एक जन्नती माशरे के अंदर भेजा था, जब भेजा तो यहाँ पे भी कुछ लॉ बता दिए थे। भेजते वक्त कहा था कि इम्मा यातियन्न तो मिन्नी हुदन फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। गाइडेंस आएगी क्या क्या किस तरीके से तुम अच्छे रहोगे और कैसे तुम अपने आप को हलाकत में डालोगे। जिसने उस गाइडेंस को फॉलो किया उसकी ज़िंदगी में खौफ और गम नहीं आएगा। ये खौफ और गम ये हैं सबसे बड़े, सबसे भयानक जो दो चीज़ें ज़िंदगी के अंदर जो अशांति लाती हैं। दौलत से नहीं होता कुछ, पैसों से नहीं होता। सबसे ज़्यादा लोग पैसों के, कितने ही अरबपति हैं करोड़पति हैं, रोज़ गिरफ्तार होते रहते हैं, रोज़ बैंकरप्ट होते रहते हैं, रोज़ सुसाइड्स करते रहते हैं। और जब तक नहीं की होती आपको अंदर की ज़िंदगी, क्या मालूम कि कैसी जहन्नम ज़िंदगी होती है, जहाँ आपस में एक दूसरे के साथ में फैमिली के अंदर कहीं अपने बच्चों को कत्ल कर देते हैं, कहीं बच्चे माँ बाप को कत्ल कर देते हैं। तो केसेस भरे पड़े हैं, आप लोग पढ़ते रहते होंगे। कोई किसी को मालूम नहीं कि उसकी वाइफ जो है वो उसकी वफादार है या नहीं, किसी को नहीं मालूम उसका हस्बैंड उसका अपना है कि नहीं। ये कोई ऐसा नहीं कि वो सुकून की ज़िंदगी है। सुकून तो ये है कि ना खौफ होगा ना गम, चाहे किसी के पास पैसे कम हो और चाहे किसी के पास पैसे ज़्यादा हो। तो कुरान ने कहा कि गाइडेंस को फॉलो करेंगे तो शांति रहेगी और सुकून की ज़िंदगी गुजारेंगे, और फिर यहाँ से गुजर कर फिर और वो शांति का जो संसार है, जो जन्नत है, वहाँ पर चले जाएंगे। अपनी जन्नत खुद सिलेक्ट करते चले जाते हैं, अपनी जहन्नम खुद सिलेक्ट करते चले जाते हैं। ये अपने आमाल के जरिए करते हैं जिनके अंदर आदत छोड़ दिया। फरमाया इन्ना हदैना सबील, हमने तो रास्ता दिखा दिया कि कौन सा है। इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, अब जिसका दिल चाहे शुक्रगुजार बने, थैंकफुलनेस के साथ में सही रास्ते पर निकल जाए, और जिसका दिल चाहे नाशुकरा बने और ख़िलाफ़ वर्दियाँ करे और फिर तकलीफ़ की दुनिया में पहुँच जाए। कुलिल हक़ में रब्बिकुम, यही है हक तुम्हारे रब के पास से आ गया है, अब जो चाहे वमन शाह फलयुमिन, जो चाहे अपनी चॉइस से ईमान लाए, वमन शाह फलयकफुर, और जो खुद चाहे वो कुफर के रास्ते पर निकल जाए। इसमें आज़ाद छोड़ा, पैदा किया जब दोनों को भेजा था ना ज़मीन पर, यहाँ से माँ और बाप से नस्लें शुरू हुई, उससे पहले माँ बाप नहीं थे। जब आदम और हव्वा ज़मीन पर आए यहाँ से नस्ल शुरू हुई। जब आदम को पैदा किया था, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, हज़रत हव्वा को पैदा किया था, और कम से कम हज़रत आदम को तो डायरेक्ट ही कर दिया था, उसके बाद अब नस्ल का सिलसिला शुरू हो रहा है एक दूसरे तरीके से। बताया कि खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, तुम्हें एक नफ्स वाहिदा से, एक जान से पैदा किया, व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा, उसका जोड़ा भी उसी को यूज़ करके बनाया, व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसा, अब इन दोनों के ज़रिए आबादी शुरू, पॉपुलेशन स्टार्ट हो गई, बहुत से दुनिया के अंदर मर्द औरत फैलने शुरू हो गए इन दोनों के ज़रिए। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, अल्लाह के कानून का ख्याल रखना, और इसका अब रिश्ते आ गए हैं इनका ख्याल रखना। ये रिश्ते आए माँ बाप से, बहन भाइयों से। हज़रत आदम को पैदा किया था डायरेक्ट, कोई माँ नहीं कोई बाप नहीं, आपको भी तो ऐसे ही पैदा कर सकता था, आप में से हर एक को ऐसे पैदा कर सकता था जब उन्हें ऐसे पैदा किया था, ऐसे नहीं किया पैदा। अगर ऐसा होता कि आबादी शक्ल में बढ़ रही होती कि एक साहब स्विमिंग करते हुए आ रहे हैं, दरिया में देखा कि एक और बढ़ गया, उतार दिया था कहीं से, एक पहाड़ की चोटी पे से उतरते चले आ रहे हैं, एक किसी गार गुफा में से निकल के चले आ रहे हैं, आबादी बढ़ती जा रही है रोज, आज एक और आ गया, आज एक और आ गया, आज एक और आ गया। अगर ऐसा होता तो न कोई किसी का बाप होता, न कोई किसी की माँ होती, न किसी का कोई भाई बहन होता, न किसी का कोई पड़ोसी होता, न अजीज़ रिश्तेदार होते, मोहब्बतें नहीं होती, रिश्ते नहीं होते। रिश्तों से तो मोहब्बतें आई हैं, ये रिश्ते, ये माँ से जो बच्चे की पैदाइश होती है, माँ के अंदर, माँ के जिस्म के अंदर जिस जगह बच्चा पैदा होता है और पलता है और बढ़ता है, उसका नाम रखा रहम। ये जिससे रहमत है, ये रहमत वहीं से लफ्ज आया, तो ये रहमत की सबसे पहली सीढ़ी थी ये रहम, जहां से बच्चे को
باہر لائے, ابھی باہر نہیں لائے تھے, اس کی غذا کتنی کس بیلنس کے ساتھ میں اس کے اندر ہونا چاہیے وہ اسے مل رہی ہے. اس کے بعد پھر جب باہر آئے تو باہر اس کے لیے سارا انتظام موجود ہے, انتظام کھانے پینے کا بھی موجود ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, کوئی کیڑا بھی ایسا نہیں ہے, کوئی جاندار چھوٹا بڑا انسان ایسا نہیں ہے زمین پر کہ اللہ اسے دنیا میں لے آئے اور اس کی روزی یہاں پر نہ ہو. اللہ کے ذمے ہے کہ زمین پر اس کی روزی ہو. لوگ مطلب یہ سمجھ لیتے ہیں اللہ کے ذمے ہے کہ ہر ایک کا ہر ایک کو کھلائے اور پیٹ بھرے یہاں روزی. یہ غلط کانسیپٹ ہے کہ آبادی بڑھ جائے گی تو کھانا کم ہو جائے گا, مس مینجمنٹ ہے. یہ چور کرتے ہیں, چرایا ہوا ہے انہوں نے, کہیں تو لے جا کے سمندر میں ڈبو دیتے ہیں کہ قومیں غریب رہ جائیں, اور کہیں خود کھا جاتے ہیں دوسروں کا حصہ پھینک دیتے ہیں, ضائع کر دیتے ہیں, اپنے گھر پڑا رہتا ہے, یہ دوسروں کا غصب کر لیتے ہیں, چھین لیتے ہیں. روزی آئی ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے, ایسا کیوں ہونے دیا جاتا ہے, یہ بھی ایک طریقے سے ان کا سوال ہی تھا. بہرحال جب یہاں پر نسل آئی, ماں سے چلی, اب ماں نے اپنی راتیں دن رات اپنے جاگ جاگ کر, بخار کے اندر جاگ جاگ کر, طبیعت کی خرابی میں جاگ جاگ کر بچے کا خیال رکھا کہ ذرا سی دیر بچہ کی آواز تیز نہ ہو جائے, رو نہ جائے, کوئی تکلیف نہیں ہو. یہ ایسا دو چار پانچ دن مہینے نہیں, یہ برسہ برس ہوا. جب وہ بچہ پیٹ میں تھا تب بھی اسی کے خیال میں جیتی تھی, اب آ گیا تو اب ہر وقت اسے اپنی جان سے, ہر ایک کی جان سے زیادہ اس کی پرواہ ہے لگی ہوئی. یہ رحمت ہے جو رحم سے آئی ہے منتقل ہو کے ادھر, جو اللہ نے اس کے اندر رکھی تھی. یہ اگر وہ نہیں کرتی تو آپ میں سے کوئی, ہم میں سے کوئی یہاں نہیں ہوتا, کب کے ختم ہو گئے ہوتے. اتنا کیتی کے پیچھے کیوں پڑے, تھوڑا بہت کر لیا اور اس کے بعد مر کھپ گئے ہوتے. تو ہر لمحے ہر جگہ اس نے بچایا ہے, اس نے زندگی دی ہے. دوسرے نمبر پر باپ نے, بھائیوں نے, بہنوں نے, عزیزوں, رشتہ داروں, پڑوسیوں, نہ معلوم کتنی جگہ آپ کو مرنے سے بچایا ہے. آپ کو معلوم بھی نہیں, بچے تھے, آپ کو نہیں معلوم کہ کیا سامنے سے آ رہا تھا, اچانک ایکسیڈنٹ ہو جاتا اور کس نے پکڑ کر ہاتھ کھینچ لیا تھا اور پھر چلا گیا, اسے معلوم بھی نہیں آپ کون. کتنے لوگ ایسا کرتے چلے گئے آپ کو, اس لیے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور ماں نے تو زمانے گزار دیے اپنے آپ کو ہلاک کر کے آپ کو یہاں تک لانے میں. میں آگے بات تو بات کو کہہ رہا ہوں, ایک ساتھ میں جب اتنا تذکرہ آتا ہے تو پھر خالی درمیان میں یاد دہانی کے لیے اتنی سی بات اور سن لے کے, یا ذہن یا سوچ بھی لے کہ اس کے بعد آپ کو یہ کہنے کا رائٹ بچتا ہے کہ میری اپنی زندگی جیسے چاہوں گا جیوں گا, اور اس سے کیا مطلب. یہی کہتے ہیں نا کہ اس سے کیا مطلب, ان سے کیا. ہماری اپنی زندگی ہے, آپ کی اپنی زندگی, آپ کی زندگی ہوتی کہاں پر. اگر وہ اتنی بے پناہ قربانیاں اس نے نہیں دی ہوتی, یہاں تک نہیں لائی ہوتی, تو زندگی کہاں ہوتی آپ کی. دیکھیں اس کو بیلنس کریں کسی بھی جگہ پر کہ کیسے اس کا دل نہیں دکھے. آپ کریں, اگر آپ کے فیصلے صحیح ہیں تو دیکھیں کہ کیسے عمل کریں گے, لیکن دل دکھانے کی اجازت نہیں ہے. بہرحال یہاں پر یہ اس رحمت و محبت کے ساتھ بلایا, پھر زمین پر اس کے پاس آپ کی غذا کا انتظام رکھا. جیسے جیسے ذرا ذرا بڑے ہوتے رہے, ویسے ویسے ملک کے کنفیگریشن بدلتا چلا گیا, خود سے بدلتا چلا گیا تاکہ آپ کی گروتھ ہو سکے. اور اس زمین پر آپ کے لیے نشو و نما کا سامان چاروں طرف رکھا اور چاروں طرف محبتیں رکھیں آپ کے لیے. اس کے اندر کچھ قانون کے اندر ناہمواری پیدا کرنے والے بھی تھے, رہے ہر دور کے اندر, انہوں نے جگہ جگہ اس کے اندر فساد پیدا کیا. جب کوئی بیلنس ہوتا ہے وہ بیلنس بگڑتا ہے, کانسٹیٹیوئنٹس بگڑتے, تو اسے فساد کہتے ہیں. تو فساد یہاں پر پیدا ہوا. اب یہ جو یہاں پر فساد ہے, یہ ان کی لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ فساد ختم کریں, اور اپنی زندگی سے بھی ختم کریں اور باہر بھی ختم کریں. جنہیں نہیں معلوم ہے انہیں قانون جا کر بتائیں. آپ ایسے لوگوں کے ایکسیڈنٹس ہونے دیں گے انہیں اگر قانون نہیں معلوم, جنہیں معلوم ہے انہیں بھی سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ مت ڈالو اپنے آپ کو ہلاکت. یہ بچے جیسے بائک چلاتے جس شکل میں اور روز حادثے ہوتے رہتے, انہیں قانون معلوم ہے, انہیں سمجھانے کی ضرورت ہے. اور سمجھاتے رہیے کہ اپنے اوپر رحم کرو, باقی کو ٹھیک ہے, دوسروں کا لحاظ مت کرو, اپنے آپ کو, اپنے ماں باپ پہ رحم کرو, اپنے گھر والوں پہ رحم کرو. یہ اسمارٹنیس جو ہے جسے سمجھتے ہو, یہ ہے, یہ زندگی کے اندر بہت دکھ دے گی, اور کسی اور کی زندگی بھی اس کے اندر ہمیشہ کے لیے دکھی ہو جائے گی. کیسے انسان ہے.
तो ये तो उनके सोचने का काम है, उन्हें बताएं। लेकिन जिन्हें लॉ मालूम ही नहीं है वो भी आपका काम है। अगर जा रहे हो कहीं पर हलाक हो रहे हैं तो आप रोकेंगे नहीं रोकेंगे? भाई गलत है, नहीं कर सकते, उधर जाओगे गिर पड़ोगे, वो एरिया खतरनाक है। घूमने के लिए गए हुए आप नेचुरल फॉरेस्ट के अंदर, नेशनल फॉरेस्ट के अंदर, अब वहां पर रोक दिया जाता है, इधर मत जाइएगा, इधर जरा हाथी जो है वो इस तरह के हैं, जो जरा एजिटेटेड है, उस एरिया में मत जाइए, इधर मत निकल। जो जा रहा होगा तो रोका जाएगा ना कि मत जाओ, कोई छुप कर फिर भी घुस जाए तो फिर उसकी मर्जी के वो किस तबाही की तरफ जा रहा है। उसके लिए ये जो रिजर्व फॉरेस्ट बना है ये उनके कंजर्वेशन के लिए बना है, ये आपके उन आपके और उनके दरमियान में एक रिलेशनशिप कायम हो जाए, देख सके ये नेचर कैसी है, जाके खुद भी इंजॉय कर सके, उन्हें भी सुकून से रहने दे, वो पूरा अंदर का सारा निज़ाम थोड़ा सा अपनी आंखों से देख लें तो थोड़ा सा और दिल के अंदर नेचर से भी मोहब्बत पैदा होगी और उनका लिहाज और उनका ख्याल रखने का जज्बा भी पैदा होगा, एंजॉय भी करेंगे, ये सब करें। लेकिन वहां जाके तबाहियां, आप कानून तोड़ना शुरू कर दें तो सबसे पहले तो चांस ये कि खुद तबाह हो जाएंगे। अब ये कहेंगे साहब ये बनाया क्यों था इन्होंने, ये तो वहां से पहले ही बाउंड्री ना रोक दी होती, यहां इधर कोई एंटर नहीं होगा, जितने हिस्से जंगल है यहां कोई नहीं जाएगा, कान चारों तरफ से कॉर्डन कर दिया होता, और जानवर जो इधर आता उसे मार देते गोली, इंसान उधर जाए उसे जाने मत दो, क्यों बनाया था? मुझे तो जवाब देने की जरूरत नहीं, लॉ बता दिया था ना, तुम्हारे फायदे के लिए है, तुम्हें अच्छा लगेगा। लेकिन कुछ कानून की पाबंदी करते हैं, वो लॉ जो है जिन्हें नहीं मालूम उन्हें बताना पड़ेगा, उनसे कहना पड़ेगा। सब इंटेलिजेंट लोग हैं, जो इंटेलिजेंट नहीं है, शरीयत की पाबंदी या लॉ की पाबंदी उसके ऊपर नहीं है, दुनिया वालों दुनिया के कानून की भी और अल्लाह के कानून की भी पाबंदी उसके ऊपर नहीं है जो आकिल नहीं है, जो बालिग नहीं है, जिसमें अकल नहीं है, पागल है ना, दुनिया का लॉ उसे कुछ कहते हैं ना, अल्लाह का कानून से कहेगा कि नमाज क्यों नहीं पढ़ी थी, नहीं है उसके अंदर इतनी समझ, बात खत्म हो गई। तो ये इसके अलावा ये पाबंदी जो है जो समझदार है आकिल उनके ऊपर है, ये सिंपल लोग हैं, अगर कहीं ट्राइबल्स भी हैं और अगर कहीं अगर गाँवों में भी रहते हैं, कहीं शहरों के अंदर नहीं रहते, उनकी तालीम ज़्यादा नहीं है, वो भी अकलमंद है, अकल के अंदर कमी नहीं है उनके। हाँ कुछ अगर लॉ उन तक नहीं पहुंचा तो आपकी जिम्मेदारी कि आप पहुंचाते, ये पूरा एक सिस्टम है कि जहां पहुंचाना भी आपकी जिम्मेदारी थी और आपसे हिसाब लिया जाएगा। आमाल के नतीजे अल्लाह ने कानून ये बना दिया, ताकुब कर रहे हैं, लहू मौकेबातुम मिन बैन यदैही व मिन खल्फी, ताकुब चल रहा है तुम्हारे आगे पीछे, ये ताकुब जो है वो लगातार जारी है। और फरमाया कि या फिज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, जिन रिसोर्सेस के जरिए, जिन फैकल्टीज के जरिए अल्लाह ने ये ताकुब तुम्हारा सब हर एक का बना रखा है सिस्टम, वो उनकी तुम लगातार निगरानी में हो अल्लाह के हुक्म से। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बि अन्फुसिहिम, अब लोगों के अपने हाथ के अंदर है कि वो जो अंदर अच्छे बुरे की फैकल्टी थी जब वो बाहर निकल कर आए तो सोसाइटी को जन्नत बनाते हैं या नहीं, ये तुम्हारे सोचने का अंदाज है। अगर अंदर हेल्दी सोच होगी तो बाहर अच्छा माशरा बनेगा, अंदर हेल्दी सोच नहीं होगी तो बाहर अच्छा नहीं बनेगा। किसी कौम की हालत को अल्लाह उस वक्त तक तब्दील नहीं करता जब तक वो अपनी साइकी नहीं बदलते, जब तक अपने वो सोचने का अंदाज नहीं बदलता, उस वक्त तक हालत बदलती नहीं, आपकी भी नहीं बदलेगी जो हालात है, जब तक अपना सोचने का अंदाज नहीं बदलेंगे। वही जो जिसकी वजह से जिन हालात से गुजर रहे हैं, चले चले जा रहे हैं, ये इसमें और जहन्नम के रास्ते की तरफ बढ़ते चले जाएंगे, फिर गिर जाएंगे जहन्नम में जाकर। इसे अपने सोचने के अंदाज को बदलना होगा। तो ये है यहाँ पर दुनिया का जो अल्लाह ने ये निज़ाम रखा या निज़ाम बनाया, और ये बता दिया कि देखो पिछली कौमों को देखो, अफलम यसीरू फिल अर्दी फयंदुरू कैफ कान आकिबतु अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, तुमने देखा सैर करके, अब सैर पहले तो निकल कर करनी होती थी, बहुत कम लोग कर पाते थे, दुनिया में जाके सैर कर लें, आप तो अपनी टेबल पे बैठ के सैर कर सकते हैं ना दुनिया के हर मकाम की, अब उसकी एंशियंट हिस्ट्री से लेकर यहाँ तक क्या क्या हुआ, क्या आप क्यों नहीं करते? तुम जमीन में तुमने सैर नहीं की, ये देखते कि अंजाम किस तरह के लोग क्या करने लगे थे तो क्या अंजाम हुआ, इसे देखो, खाली ये मत देखो कौन तबाह हुआ, ये देखो कि उनका कल्चर किस जगह आ गया था, क्या चीज़ें थी जिसकी वजह से तबाहियाँ आईं, ये वाज़ेह तौर पर कहा। और उसके बाद फिर फरमाया कि अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, ये अपने ऊपर खुद जुल्म कर लेते हैं जितने तबाह हुए हैं, इन लोगों ने अपने ऊपर खुद जुल्म कर डाले थे, तो खुद अपने ऊपर जुल्म, ये जगह जगह जिसके बारे हम कहते हैं ऐसा क्यों है, वो रहम वाला नहीं है, उसने ऐसा क्यों किया, वो तो है, लोग अपने ऊपर खुद जुल्म कर रहे हैं।
जगह जगह उन्होंने अपने ऊपर जुल्म कर डाला है, फिर यहाँ इस दुनिया के अंदर भी और यहाँ इससे जाने के बाद भी। इसके बाद भी फिर ऐसा होता है कि कहीं राजे महाराजे थे, कहीं वो जो दबंग कहलाते हैं उन्होंने जगह जगह लोगों को बहुत परेशान कर रखा है, कहीं कुछ हुकूमतें ऐसी हैं कि जिन्होंने लोगों को बड़ा क्रश कर रखा है, दुनिया के अंदर जगह जगह होती रही है। ये चीज़ें ऐसी हैं कि लोग निकल नहीं पा रहे, सोचने का अंदाज, गाइडेंस, उनको ये फिक्र होनी चाहिए कि हम निकले तो फिर निकल जाते हैं। हाँ, कौमों की उम्रें थोड़ी ज़्यादा होती, लेकिन ये फिक्र आए कि इससे निकलना है हमें। एक ये है कि बड़ी तबाही है, हमें मारा जा रहा है, हमारा ऐसा हो रहा है, हम तो यूँ पढ़े हैं, वो शहर वाले ऐसे होते हैं, हम क्या करें, साहब पढ़े लिखे हैं। ये सोच का अंदाज उनका जो है वो बदलना है। उस बदलने में आप क्यों नहीं हेल्प करते, इसका हिसाब लिया जाएगा, आप क्यों नहीं करते हैं। इस सोच के अंदाज को बदलने के लिए, उन्हें बताने के लिए कि तुम्हारे राइट्स क्या हैं, तुम्हारे हुकूक क्या हैं, ये बताने के लिए उन्हें शायर इस्लाम कहा जाता है ना, इकबाल। अब उनके कुछ शेर हैं जिसे कहा जाता है ये तो क्या कम्युनिज्म के ऊपर आ गए। उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो। काख कहते हैं महल को, या अमीरों के महलों के दरो दीवार, काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो। जिस खेत से दहका, यानी किसान, जिस खेत से दहका को मैसर ना हो रोटी, उस खेत के हर गोशे गंदम को जला दो। कम्युनिज्म नहीं है, जहां ये लोगों ने बचा रखा है, लोगों ने, उनको मालूम होना चाहिए कि उनके काम भी नहीं आएगा, उन्हें रोका जाना चाहिए, लोगों को खड़ा होना चाहिए, रिवॉल्ट करना चाहिए। क्यों उन्होंने ये सोच रखा है कि नहीं कुछ नहीं होगा, लोगों ने ये सोच एवोल्यूशन की सोच नहीं कि क्या होगा, कुछ नहीं होगा, उन्हें सोचना है सही तरीके। कुछ वक्त लगता है, रिजल्ट आएंगे। यहाँ दो तरह के लॉज रखे अल्लाह ने, कानून रखे दुनिया के अंदर। एक कानून है लॉ ऑफ कॉज एंड इफेक्ट, हर अमल का एक नतीजा निकलेगा, रिजल्ट निकलेगा। और फरमा दिया कि इन अल्लाह सरीउल हिसाब, तुम्हारा रब बहुत सूरत से, बड़ी तेजी से, बिजली की तेजी से हिसाब ले लेता है। अब हिसाब तो पता नहीं हजारों साल, लाखों बाद, करोड़ों कब आएगी, वो क़यामत तब होगा ना, या नहीं। हिसाब चल रहा है लगातार, सबका चल रहा है, अमल का नतीजा जो है वो मुरतब होता है, एक्यूमुलेट हो जाता है। और फिर यही इसी दुनिया के अंदर दुख देता है, जब ज्यादा, जब उसके हर तरह के अमल का एक लॉ होता है कि जब ये इसकी लिमिट पूरी हो गई तो फिर यहां से तकलीफ देना शुरू कर देता है, यहां सजा मिलनी शुरू हो जाती है, होता उसी लम्हे। हाँ, उससे पहले तोबा कर ले, इलाज कर ले, दवा कर ले, तो फिर वो जितना एक्यूमुलेट हुआ था ये अल्लाह की रहमत है। कहता है वयाफुअन कसीर, बहुत सी चीजों को तो छोड़ देता है कि हर चीज का सजा देने के बजाय। वो सरीउल हिसाब भी है और वो गफूर रहीम भी है। गफूर ये कि तुम्हारी गलतियों पे पर्दा डाल देता है कि नहीं देते, अच्छा रिजल्ट बुरा। शर्त ये कि तुम आगे के लिए तो कुछ तय करो कि ये गलतियां जारी नहीं रहेंगी, इसी जगह रोक दिया। ये है मग़फ़िरत, कि अब अंदर जितनी गलतियों का अंदर एक्यूमुलेट हो गया, जिसकी सजा मिल जानी चाहिए थी, अभी नहीं मिली है, इसका एक टाइम आने वाला है, मिल जाएगी, अगर करते चले गए यहीं रुक जाओ, ये अल्लाह की मग़फ़िरत है कि उसने उसे ढक दिया। रहीम है, तुम सही रास्ता इख्तियार करते चले जाओ, तुम रहमत के अंदर उसकी पहुंच जाओगे। इन सारी चीज़ों के साथ में है, वो फैसले करता है, जुडिशियस है। फिर आखिरी बात उनके, पादरी साहब के सिलसिले में चला जाएगा जवाब, आपके जहनों में भी आती रहती होंगी, ये सवाल किसी एक के नहीं होते, एक जगह से आता है, सवाल चारों तरफ होते हैं। फिर भी ये कि जब तक लोगों ने अपनी जिम्मेदारी, आपने जिम्मेदारी अदा नहीं की, आपको तो हिसाब देना होगा, पूछा जाएगा, सजा मिलेगी। क्यों नहीं पहुंचाई थी, ये डिलीवर क्यों नहीं किया था, आपके पास रास्ता था बचने का। जिन तक नहीं पहुंच सकी उनका क्या होगा, अल्लाह ने फरमाया, ये वादे कर दिया कि अल्लाह के यहाँ जुल्म नहीं है, वला युज़लमूना फ़तीला, किसी के साथ जरा सा भी जुल्म नहीं होगा, मामूली सा भी। अब इसमें लंबी तफसील है कि कैसे, किनको अल्लाह चाहे तो छोड़ दे इसके बावजूद, क्योंकि उन तक बात नहीं पहुंची थी, किनको हुज्जत पूरी करने के लिए उसने उनकी जिंदगी में क्या क्या वाकयात रखे ये अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। इनसे तो हिसाब लिया जाएगा जिन्होंने नहीं पहुंचाया था। लेकिन वो जो तकलीफों में रहे लगातार, और बड़ी दुनिया की तादाद जो है वो लगातार सिसकती रही है, उधर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर चले जाइए, वहाँ बखास तो, और जितना हम ईस्ट में चले जाते हैं ज़्यादा गुर्बत है, तो कीड़े मकोड़ों की तरह, जैसे नालियों के कीड़े होते, ऐसे रेंग रहे लोग। इन बेचारों का क्या कसूर था, ये इनको सजा क्यों मिल रही है। बहुत छोटी सी बात है, जब ये समझ में आ जाए तो फिर सवाल परेशान नहीं करता कि ये जिंदगी जो है ये
ये लाइफ का जो ग्राफ है ये साइकिल या चक्र नहीं है, ये वन साइडेड है, ये लीनियर है, ये वक्त चला जा रहा है आगे, वापस नहीं आएगा। जिन तक नहीं पहुंचा उनके लिए वो मग़फ़िरत का सामान कर देगा, आगे के लिए अपना रास्ता सही कर लो। यहाँ पर अगर कुछ तकलीफ़ें हुई भी हैं, वो जो वक्त आगे निकल गया है वो जितना लंबा उसका स्पैन है उसके मुकाबले में ये इतना भी नहीं है जैसे करोड़ों खरबों अरबों के मुकाबले में हम ये कह दें वन या पॉइंट जीरो जीरो कुछ, वो भी नहीं है, मुकाबला इतना भी नहीं है उस ज़िंदगी का और इसका। अगर कोई दो बच्चों को माँ ने मिठाई दी, टॉफियाँ दी, कुछ तीन तीन टॉफियाँ बांट दी, एक बच्चे ने ये किया अपनी खा ली और दूसरे की भी छीन ली और खा भी गया, नहीं छीनते तो दिलवा देते वापस, खा भी ली और रोता हुआ आया कि देखिए मेरी टॉफियाँ छीन ली। माँ ये कर सकती है चाहे तो, सज़ा भी दे सकती है उसे, सज़ा देने से उसे मिलेगी तो नहीं, उसको तो नहीं मिली, इसको सज़ा मिल गई तो मिल गई। वो ये कर सकती है, वो तीन टॉफियों की जगह पूरा झाड़ दे दिया है, जाओ तुम्हारा ये, उसे फिक्र ज़रा सी भी रहेगी इस बात की मामूली सी भी कि वो तीन टॉफियाँ छीन ली थी, सोचेगा तीन और छीनी होती। बात यह है कि उस जिंदगी के मुकाबले में ये जिंदगी इतनी छोटी है, इतनी छोटी, इतनी छोटी कि उसे हम कोई कंपैरिजन दे ही नहीं सकते। इनफाइनाइट के मुकाबले में हर चीज़ जीरो होती है उसकी वैल्यू। अगर कुछ लोगों को यहाँ हमारी जबान में जैसे बलि का बकरा या कुर्बानी का बकरा अगर कहा जाता है कि दूसरों की आजमाइश का ये लोग सामान बन गए, ये तो दुख में गए, बिला वजह अकारण दुख में गए। बच्चा एक पैदा हुआ, उसका क्या कसूर था? वो तड़पता रहा, बीमार रहा और बीमार होकर 6-7 साल होकर उसका इंतकाल हो गया, उसका उसको क्या परेशानी थी, क्या उसका उसके साथ क्यों अल्लाह ने ज्यादती कर डाली? उसकी ज़िंदगी दूसरों के इम्तिहान के लिए थी। ये दुनिया लगातार इम्तिहान थी, यहाँ से पास करके क्रॉस करके आगे निकल कर जाना है, निकल कर सब कुछ एफर्ट ये होनी चाहिए कि खुशगवार रास्तों की तरफ निकल जाएं। यहाँ पर ये इम्तिहान था एक, इस इम्तिहान को पास करते चले जाएं। उसकी ज़िंदगी जिसका जिसके अंदर अभी चॉइस ही नहीं थी उसको क्यों इतनी तकलीफ़ें दे दी? वो दूसरों के इम्तिहान के लिए था। उसे कहते हैं इसे बलि का बकरा क्यों बना दिया, उन गरीबों को इन अमीरों के या इन जालिमों का निशाना तख्त मश्क क्यों बनवा दिया यहाँ दुनिया में उसने? वो अपनी बातों को ठीक कर लें, असल में तो यहाँ दुनिया में भी कामयाबियाँ मिलेंगी मिलेंगी। ये अपनी जगह पर है कि दरमियान में जो लोग गुजर गए उनको यहाँ से जाने के बाद उनके लिए जो ज़िंदगी है उस ज़िंदगी के मुकाबले में, इनफाइनाइट ज़िंदगी के मुकाबले में ये ज़िंदगी ज़ीरो भी नहीं है। यानी अब ज़ीरो ही कहा जाएगा, ज़ीरो भी नहीं तो कोई लैंग्वेज ही नहीं हुई। इनफाइनाइट के मुकाबले में हर चीज़ ज़ीरो होती है। तो ये 70-80-90 साल की ज़िंदगी, वो जो आगे आने वाली है वो 70-80 हज़ार साल नहीं, लाख नहीं, करोड़ अरब करम पदम, वो उससे आगे गिनतियाँ हैं जहाँ होती चली जाएगी। वो तो ये तमन्ना करेंगे काश थोड़ी सी और पहुँच गई होती तकलीफ़ें, जिसके बदले में अगर ये मिल रही है नेमतें बगैर हिसाब के। बच्चों को लिए कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया बच्चे जन्नत के फूल हैं, वो बच्चे यानी हर बच्चा नहीं, वो बच्चे जो बचपन में फौत हो जाते यहाँ जन्नत ही है, इसलिए कि उनका कोई कसूर नहीं था। उनकी ज़िंदगी में दुख तकलीफ़ें आई वो दूसरों के की आजमाइश के और इम्तिहान के लिए थी, तो उनके लिए जो कुछ होगा। और फिर बहुत से ऐसे लोग हैं जो अल्लाह के रास्ते के अंदर उन्हें ख़त्म कर दिया जाएगा, जाने चली जाएंगी, वो तमन्ना करेंगे वहाँ पर जो कुछ फिर उन्हें मिलेगा कि काश एक बार और भेज देते, एक बार और मारे जाते, फिर एक बार भेज दिए जाते, फिर एक बार मारे जाते। तो यहाँ पर महसूस होता है कोई ज़्यादती हो गई। शर्त यह है कि उनके रास्ते ठीक हों, और उन तक अगर रास्ता नहीं पहुँचाए तो फिर अल्लाह की मग़फ़िरत और रहमत भी है उनके लिए। किसी जगह ज़ुल्म नहीं है, लेकिन यह निज़ाम उसने ऐसे ही बनाया, एक मखलूक को इख्तियार, बाकी कोई मखलूक ऐसी नहीं है कि जिसको इख्तियार दिया गया, चॉइस दी गई हो। एक उसने चाहा था अपने लिए ऐसी बनाना अपनी मार्फत के लिए कि जैसे एक चॉइस दी गई हो, इंसान को दी है चॉइस, उस चॉइस के ज़रिए वो अपनी जन्नत सेलेक्ट करता चला जाए, गाइडेंस दे दी, लॉ बता दिया। जिन तक नहीं पहुँचाए आपकी ज़िम्मेदारी के पहुँचा दें और आपसे हिसाब लिया जाएगा कि आप क्यों नहीं पहुँचा देते। जुल्म उसकी तरफ से किसी जगह नहीं, कुछ तकलीफ़ें पहुँच गई तो उसके बदले, बिला वजह पहुँच गई तो उसके लिए बेपनाह इतना बड़ा बदला है कि वो सब कंपनसेट हो जाएगा। अल्लाह ताला आपको फहम अता फरमाए कि अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने अमल के ज़रिए, ये अल्लाह को इल्ज़ाम देने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब हमें तो यहाँ पे ज़मीन में घुसा, तुम्हारे अपने गलत फ़ैसलों की वजह से हो गया जो कुछ तुम्हारे साथ यहाँ हो गया, अल्लाह ने नहीं किया, अल्लाह का तो कानून बना हुआ है, तुम घुस गए खुद ज़मीन के अंदर, तुमने सही कानून स्टडी नहीं की थी। फिर ये आप अपनी यहाँ की इस दुनिया को भी ठीक करते चले जाएँ,
और आखिरत में अपने लिए बेहतर ज़िंदगी अच्छी से अच्छी सिलेक्ट करते चले जाऊँ, वहाँ भी इर्तिका जारी रहेगा, ख़त्म नहीं होगा। लतर कबुल ना तबक न तबक, किसी एक जगह जाके स्टॉप नहीं होगा, एवोल्यूशन जारी रहेगा, इर्तिका जारी रहेगा, एक तबके से दूसरे तबके में प्रमोशन होता चला जाएगा। तो अल्लाह ताला यहीं से आपका प्रमोशन स्टार्ट कर दे और उन लोगों को भी आप समझा सके जिनके पास हिदायत एक्यूरेट नहीं आई, कुछ चीज़ें मिलावटें हो गई, अच्छे लोग प्रीचर और उसके बाद कन्फ्यूज़ है कि ये कैसे है, क्यों है, हमें तो सब कुछ बता दिया गया है। जाइए उन्हें भी पहुँचाइए और बताइए उनके कन्फ्यूजन उनके भी दूर। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अल अज़ीम, इन्नहु तआला जवादुल करीम।